अभी वक्त हो रहा है रात के करीब 10:45 और मैं हूँ इस टाइम पर बांद्रा टर्मिनस रेलवे स्टेशन पर। ये देख लीजिए बांद्रा टर्मिनस बाहर से कुछ ऐसा दिखता है। बाकी ये देखिए बांद्रा टर्मिनस अंदर से कुछ इस तरीके का दिखता है। सामने आप देख लीजिए ट्रेन इंडिकेटर डिस्प्ले, बाकी इस तरीके का दिखता है अंदर से बांद्रा टर्मिनस। जर्नी की बात की जाए तो आज जो हमारी जर्नी होने वाली वो होने वाली ट्रेन नंबर 22903 बांद्रा टर्मिनस भुज AC सुपरफास्ट एक्सप्रेस में। बाकी आज जो हमारी ट्रेन है वो है प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर। चलिए मैं आ चुका हूँ बांद्रा टर्मिनस के प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर और ये देखिए सामने अपनी ट्रेन बांद्रा टर्मिनस भुज AC सुपरफास्ट एक्सप्रेस। फ़िलहाल आज जो मेरा जर्नी कोच है वो है 3rd AC इकोनॉमी। चलिए देखते हैं 3rd AC इकोनॉमी का इंटीरियर। 3rd AC का तो मैं काफ़ी बार आपको दिखा चुका हूँ। तो आज जो हमको सीट मिली है वो है 15 नंबर यानी साइड लोअर। तो भाई मज़ा आएगा जर्नी में। भाई बाहर भी आपको ठीक ठाक साफ़ सुथरा मिल जाएगा। ठीक ठाक है, ये वॉश बेसिन हो गया, ये मिरर हो गया, साफ़ सुथरा है मिरर भी। तो कुछ इस टाइप का आपको बाहर साफ़ सुथरा मिलेगा। बाकी आगे चल के आपको मैं बताऊंगा क्या हाल है गाड़ी का। ट्रेन की टाइमिंग की बात की जाए तो हफ्ते में सिर्फ 3 दिन ये ट्रेन चलती है, वेडनेसडे, फ्राइडे एंड संडे। टाइमिंग की बात की जाए तो बांद्रा टर्मिनस से ये चलती है रात को करीब 11:15 बजे यानी 11:45 और 840 किलोमीटर की जर्नी 13 घंटे 5 मिनट में कवर करके अगले दिन दोपहर 12:50 पे हम पहुंच जाएंगे भुज। तो ये था इसका कुछ टाइमिंग। रूट में आगे चल के आपको इसका बताऊंगा। खड़ी है अपनी बांद्रा टर्मिनस बारमेर हमसफ़र एक्सप्रेस। ये भी हमारे 10 मिनट पीछे निकलेगी बांद्रा टर्मिनस से। हमारा टाइम है 11:45 और इसका टाइम है 11:55।
तो करीब 18 किलोमीटर की जर्नी कवर करने के बाद हमारी एसी सुपरफास्ट एक्सप्रेस पहुंच चुके अपने पहले शेड्यूल्ड हॉल्ट यानी बोरीवली। यहाँ हम पहुँचे करीब 3 मिनट की देरी से, तो इतना तो चलता है। बाकी यहाँ पे हमारी ट्रेन का 5 मिनट का हॉल्ट है और यहाँ से निकलने के बाद तो मैं सोने ही वाला हूँ, क्योंकि यहाँ से अपनी ट्रेन का नॉन स्टॉप सूरत तक रहने, तो सूरत आएगा करीब 3 बजे के आसपास, तो उतना जागना तो पॉसिबल नहीं है। मैं मिलूँगा आपसे सीधा आप सुबह अहमदाबाद में, क्योंकि पूरा सेक्शन रात का है। तो कि मुंबई से अहमदाबाद तक मैंने आपको काफ़ी बार जर्नी दिखाई है, तो आपसे सीधा मिलूँगा मैं अहमदाबाद में। 481 किलोमीटर की जर्नी कवर करने के बाद अपनी एसी एक्सप्रेस आ चुके हैं अहमदाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन। स्टेशन कोड हो गया ADI। बाकी अहमदाबाद की बात की जाए तो यहाँ पे 9 प्लेटफॉर्म है, 230 ट्रेन का ऑफिशियल हॉल्ट है और 25 ट्रेनें ओरिजिनेट होती है और टर्मिनेट होती है। और बाकी अपनी ट्रेन का यहाँ पे 10 मिनट का हॉल्ट है। अपनी ट्रेन थोड़ा बिफोर आ गई थी।
तो हमारी गाड़ी पहुंच चुकी है हलवद रेलवे स्टेशन। ये रेलवे स्टेशन आता है गुजरात में। बाकी हलवद जाना जाता है अपने जैन टेम्पल के लिए। और यहाँ पे हमारी गाड़ी का सिर्फ 2 मिनट का हॉल्ट है और कुछ नहीं मिलेगा आपको स्टेशन पे, ना खाने पीने कुछ भी नहीं मिलेगा भाई। और ये देखिए अपनी ट्रेन हाई राइज पेंटोग्राफ के साथ चल रही है। चलिए हॉर्न हो गया है। ये जो आप लोग को दिख रहा है यहाँ पे नमक की खेती होती है। तो देखिए चारों तरफ आपको नमक ही नमक दिखेगा।
एक समय से करीब 10 मिनट पहले हम पहुंच चुके सामाख्याली जंक्शन। ख्याली आता है कच्छ डिस्ट्रिक्ट के अंदर। टोटल 5 प्लेटफॉर्म है स्टेशन पर और बाकी 48 ट्रेनों का ऑफिशियल हॉल्ट है। ना ही कोई ट्रेन यहाँ से ओरिजिनेट होती है ना ही टर्मिनेट होती है। बाकी आता है अहमदाबाद डिवीज़न के अंदर, ऑपरेट करता है वेस्टर्न रेलवे। पहुंच चुके हैं हमारे जर्नी के सेकंड लास्ट हॉल्ट यानी गांधीधाम जंक्शन। और यहाँ पे हमारा लोको रिवर्सल होगा। ये देखिए हमारा लोको पेंटोग्राफ नीचे कर दिया गया है। डी कपल होके पीछे साइड लगेगा। अब तक यहाँ था लोकोमोटिव, अब पीछे साइड जाएगा। तो अब तक हम बढ़ रहे थे इस डायरेक्शन में, अब हम बढ़ेंगे इस डायरेक्शन में। लोकोमोटिव निकाल दिया गया है देखिए, और लोकोमोटिव पीछे कपल होने के लिए चले गया है। बस कुछ ही समय में यहाँ से भी हम निकलेंगे। हमारा लास्ट जो हॉल्ट है वो है भुज। तो अब मैं मिलता हूँ आपसे सीधा भुज पर। तो ये जो लाइन आपको जाते हुए दिख रही है, अभी हम इसी लाइन से आए थे गांधीधाम जंक्शन पर। अभी हम रिवर्सल लेके भुज की तरफ बढ़ रहे हैं।
सो फाइनली दोस्तों 840 किलोमीटर की जर्नी कवर करने के बाद अपनी ये एसी एक्सप्रेस आ चुकी है अपनी डेस्टिनेशन यानी भुज। बाकी जर्नी एक्सपीरियंस की बात की जाए तो जर्नी एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था, काफ़ी पंचुअल है। ट्रेन 5 मिनट पहले ही आ गई अपने, वो बात अलग है, काफ़ी पंचुअल बोल दिया, लेकिन हाँ पंचुअल है, हर जगह पंचुअल पहुँची ट्रेन। और बाकी साफ़ सफाई की बात की जाए तो साफ़ सफाई 8 आउट ऑफ 10 है मेरे हिसाब से। तो बात कर ली जाए ट्रेन के रूट की तो बांद्रा टर्मिनस से निकलते इसका जो पहला हॉल्ट है वो है बोरीवली, जो कि मुंबई में आता है। उसके बाद सीधा ये रुकती है सूरत, फिर वडोदरा, उसके बाद फिर अहमदाबाद, उसके बाद हलवद, फिर समाख्याली जंक्शन, गांधीधाम, फिर उसके बाद भुज। तो ये इसके कुछ स्टॉप। बाकी भाई सिर्फ खाने पीने की दिक्कत है इसमें, आपको रूट में आपको खाना पीना बहुत मुश्किल है। सुबह 6:30 बजे अहमदाबाद आता है, वहाँ अगर आपके ऊपर है आप लेना चाहे तो वहाँ से ले ले, या फिर गांधीधाम जंक्शन जहाँ से मैंने खुद ब्रेकफास्ट किया है। बाकी साइड पेंट्री है, लेकिन मैं साइड पेंट्री का खाना रिकमेंडेड नहीं करूँगा, पेंट्री कार इसमें है नहीं। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, 1K सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी मेरे करवा दीजिए। बाकी इंस्टाग्राम आईडी का भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ पे भी जाके मुझे फॉलो करिए। फ़िलहाल मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट जर्नी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। गुड बाय दोस्तों।